Hello and welcome to Prime. Let's begin with the headlines. Petrol hike leaves alliance partners fuming. Trinamool Congress threatens to pull out of UPA but will wait for PM to return. NC too concerned. Left calls for nationwide protests. Supreme Court puts MPs facing criminal cases on notice, warns centre and states to reply within 1 month to PILs seeking fast-track trials. After 19 days, Anna breaks vow of silence and sounds a threat to Congress. Pass Lokpal bill or face opposition in polls. And 11-11-11, November 11 will see three 11s, a line and wedding after wedding is planned for the auspicious day. Now news in detail. Anna is back with a message that the Congress would just not like to hear. Breaking his 19-day vow of silence, the social activist who single-handedly managed to galvanize the country on the issue of corruption today gave a sound warning to the ruling party. Pass the Lokpal bill in the winter session of Parliament or he would personally campaign against it. Our andolan jo jari hai, wo jari rahega. Jab tak log, sahi Lokpal, kathor Lokpal, सशक्त लोकपाल नहीं आता तब तक ये आंदोलन जारी रहेगा. That's a sound bite the Congress has heard and digested these past six or more months. But it's what Anna Hazare said later after breaking his 19-day vow of silence that will be unpalatable to the party. तो एक हिसार का मामला हम देव सामने रखा था कि एक नमूना दिखाने के लिए कि मानना वहाँ जो प्रचार किया और ये जनता को दिखाया टीम अन्ना के कारण कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार का डिपॉजिट जब्त हो गया. लेकिन हम ये सोचा कि उसके लिए हम नहीं करना, सरकार को गिराने के लिए नहीं करना, ये सोचकर हम ये तय किया था कि हम किसी पक्ष पार्टी का नाम ना लेते हुए ये आंदोलन को हम आंदोलन इस देश का मिटाने के लिए क्या क्या कर सकेंगे ऐसे करेंगे. लेकिन जब ये सरकार खिलवाड़ कर रही है, देख रहे हम लोग, अलग अलग टुकड़े बनाकर ये कानून बना रही है, इसका स्पष्ट मतलब है कि इनकी नीयत साफ नहीं है, ऐसा हमें लगता है. तो मैं तो अभी ये सोच रहा हूँ, मेरे साथियों के भी हम लोग आज चर्चा किया कि मैंने जो बात रखी थी कोई पक्ष पार्टी का नाम नहीं लेना, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर ये लोग ऐसे खिलवाड़ करते हैं तो जब 5 राज्यों का विधानसभा का इलेक्शन आएगा तो मैं In Delhi to attend Parliament Standing Committee meeting on the Lokpal, Anna Hazare took on the government, saying its intentions on the Lokpal were suspect since members of his core group were being targeted. He said Team Anna was not opposed to the decision to bring in various legislations instead of one comprehensive one, but the fact that the bills were diluted. He cited the one to check the corruption in judiciary. आज हम सरकार को ये कह रहे हैं कि उसका अनुकरण आप करो. उल्टा ये सरकार अनुकरण तो छोड़ दो, जन लोकपाल ये जो कानून बनाना है उसके भी टुकड़े कर रही है. जुडिशियरी में जो कोई भी जज है उनमें करप्शन हो गया उसकी जांच करने के अधिकार लोकपाल में है. अभी इन्होंने बिल बनाया उसमें ये बातें ही नहीं करप्शन की बातें ही नहीं आई, तो क्या मतलब ये कानून बनाने का. And much to the Congress discomfort, Anna cited the instance of BJP ruled an election bound Uttarakhand which has recently passed a bill to have a Lokayukta. इस देश का भ्रष्टाचार और निर्मूलन करना है तो उत्तरांचल प्रदेश के मुख्यमंत्री खंडोरी, उनके सहयोगी मंत्री, विरोधी पक्ष सभी लोगों ने जन लोक आयुक्त जो बनाया है उसका अनुकरण करें. कि इतना डेरिंग किया पहली बार, सत्ता का विकेंद्रीकरण करके लोगों के हाथ में सत्ता जब तक नहीं जाएगी तब तक गणतंत्र नहीं आएगा, तब तक प्रजातंत्र नहीं आएगा, तब तक लोकशाही नहीं आएगी.
Earlier in the day, the 74-year-old Hazare visited Mahatma Gandhi's memorial, Rajghat, around 7 a.m. and broke his Maun Vrat, observed since October 16, saying Bharat Mata Ki Jai aloud. देखिए उनका ये कहना है कि लोकपाल बिल आना चाहिए क्योंकि ये कांग्रेस की जिम्मेदारी है सेंटर में लोकपाल बिल लाने की। तो अगर कांग्रेस लोकपाल बिल सेंटर में नहीं लाती है, अगर ले आती है तो सबका भ्रष्टाचार रुकेगा, बीजेपी का भी भ्रष्टाचार रुकेगा, कांग्रेस का भी भ्रष्टाचार। सो अन्ना इज बैक एंड विद द बैंग, बट नवंबर इज नॉट ऑगस्ट एंड दैट्स अ फैक्ट टीम अन्ना विल हैव टू डील विद। ब्यूरो रिपोर्ट, डे नाइट न्यूज। Trinamool Congress has threatened to pull out of the government over the petrol hike. The party, however, said it would wait for the Prime Minister to return from the G20 summit before taking the final call. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee claimed that her party leaders were being silenced in the Union Cabinet. The NCP and the National Conference too expressed concern over the price hike. Meanwhile, lashing out at the UPA government for hiking petrol prices, the left parties today asked all their state units to launch nationwide protests, and in Barnala, Punjab's Chief Minister Prakash Singh Badal too slammed the centre over yet another petrol price hike. कि भारत सरकार ने एक ही वर्ष के अंदर जनवरी से लेकर के अब तक आठवीं दफा तेल के दामों को, पेट्रोल की कीमत को और बढ़ाया है। इस समय दुनिया के और तमाम देशों की तुलना में हमारे यहाँ के दाम सबसे अधिक। असल में पिछले कई महीनों से खुल्लम खुल्ला वो मुनाफा कमा रहे हैं। सरकार की जनविरोधी नीतियों का ये एक और जीता जागता उदाहरण है। Well, there is a price rise, no doubt about it. It's affecting all of us across the board. But I suppose it's the central government compulsions because of the rise in fuel costs. And that has a spiraling effect. So it's not that the government is not concerned what they're going to do. I guess they don't. But I think it's something we have to face with the... फूड इन्फ्लेशन के वीकली फिगर्स आए और फिर एज इफ द गवर्नमेंट वॉज वेटिंग फॉर दैट क्यू, उन्होंने पेट्रोल की कीमतों में मध्यरात्रि से इजाफा किया, उसकी कीमतें बढ़ाई। इट्स मिडनाइट मैसेकर, मध्य रात्रि का नरसंहार। यूपीए 2 की सरकार पूरी तरह संवेदनहीन हो गई है। इसमें कोई दो राय नहीं है, महंगाई जरूर बढ़ रही है और हम लोग सब इससे तंग आ गए हैं और हम उम्मीद करते हैं कि जो कदम सेंट्रल गवर्नमेंट अब उठा रही है उससे हम समझते हैं महंगाई कम होनी चाहिए। अब देखिए, पेट्रोल की कीमतें बढ़नी वो इंटरनेशनल मार्केट पे डिपेंड करता है। देखिए 12% आज हमने देखा कि 12 पॉइंट कुछ हो गया है, ये बहुत ज्यादा है। मैं समझता हूँ अगली कैबिनेट मीटिंग में इस पे काफी बहस होगी। कांग्रेस पार्टी का ये की आशा है, कांग्रेस पार्टी का ये विश्वास है कि सरकार जल्द से जल्द अत्यंत अर्जेंटली इस मुद्दे में जांच करके जो कुछ राहत हो सकती है, संभव है, वो देगी। इन कीमतों को ही नियंत्रित नहीं करेगी, साथ साथ और तौर तरीके और विकल्प सोचेगी और निकालेगी जिससे कि जरूरतमंदों को इस स्थिति में राहत मिल सके। कांग्रेस का ये पूर्ण विश्वास है और कांग्रेस समझती है कि ये निकट भविष्य में किया जाएगा। कांग्रेस पार्टी स्वयं कह रही है ये, तो निश्चित रूप से सभी गठबंधन के
अंगों का भागों का ये जो भी विचार होगा इस मुद्दे पे उसको ध्यान से सरकार देखेगी। जब कांग्रेस आई एम नॉट कमेंटिंग ऑन हर स्टैंड हर यूज ऑफ वर्ड्स हर स्टैंड यू हैव टू आस्क हर आई एम टेलिंग यू दिस दैट एवरी एलिमेंट ऑफ द कोएलिशन नेचुरली विल बी हर्ड विद अंडरस्टैंडिंग सेंसिटिविटी एंड कंपैशन एंड इट इज इन दैट लाइट दैट वॉट एवर स्टेप्स आर टू बी टेकन विल बी टेकन। ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਆਖਣਗੇ ਜੇ ਬੈਠ ਮਾਫ ਵੀ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਵੀ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਭਾਰ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਖਬਰ ਦਿਓਗੇ ਉਹ ਕਵਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਇਸੇ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾਓ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕੰਟਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਉਹ ਡੀਜ਼ਲ ਵੀ ਵਧਣਾ ਗੈਸ ਵੀ ਵਧਣੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਅੱਜ ਖਬਰਾਂ ਹਨ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕੰਡੈਮ In Amritsar, SED BJP leaders burnt the effigies of central government and labelled it pro-rich. They also criticised the difference between fuel rates in the Tri-City. गूंगे बहरे कानों तक अगर आवाज पहुंचानी हो तो धमाका बहुत जरूरी है। कुंभकर्ण की नींद सो रही इस सरकार को जगाना बहुत जरूरी है। ना इस सरकार की नीति है ना नियत है। गरीब आदमी को कुचल रही है सरकार। कांग्रेस का हाथ आम आदमी की गाल पे थप्पड़ बन के रोज गूंज रहा है। पेट्रोल के दाम एक साल में 6 बार बढ़ गए, 2 महीने में 2 बार बढ़ गए और पेट्रोल के दामों का डायरेक्ट असर महंगाई के ऊपर पड़ता है। बार बार पेट्रोल महंगा हो रहा है, कभी डीजल, कभी तेल, कभी गैस, तो ये आम आदमी के साथ अनर्थ हो रहा है। और जो केंद्र में बैठे सत्तापति हैं, वो ये सोचते ही नहीं है कि लोग रोटी भी कैसे खाएंगे, हमारे चूल्हे भी कैसे गर्म होंगे। To discuss the impact of petrol hike on the common man, we are joined in the studios by Dr. Gyan Singh from the Economics Department of Punjab University, Patiala, Gyan Chand Gupta from the Bharatiya Janata Party, H.S. Lucky, who is the President of the District Congress. Also joining us on the phone line from Amritsar is J.P. Khanna, who is the President of Punjab Petroleum Dealers Association. Aap sabko studio mein bahut bahut swagat hai. Gyan Chand ji, aap se shuru karungi, aapki party, BJP, जो ये पेट्रोल के दाम जो बढ़ाए गए हैं उसको ले